राधे राधे दोस्तों, ये हमारी चुन्नू जो कि इसने दे रखे 3 बच्चों को जन्म। और आज हमने इसके बच्चों को निकाल रखे हैं बाहर शाम को। तो ये अपने बच्चों को हमारे पास नहीं छोड़ लिया है। उसको छुपाने के बावजूद ये अपने बच्चों को ढूंढ लेती है और अपने साथ लेकर जाती है। और इसकी आप अगर फुल वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे रेनू कन्याल फैमिली ब्लॉग में जाएं और फुल वीडियो एंजॉय करें। और ये देखिए ऐसे लेकर जा रही है अपने बच्चे को। हम कितना ज़बरदस्ती कर रहे हैं लेकिन ये छोड़ नहीं रही है अपने बच्चे को। ये तीनों के तीनों बेबीज़ को अब हमारे से लेकर चली गई है और यहाँ लेकर गई है मोटर वाली जगह पे। यहीं पे इसने अपने तीनों बेबीज़ को जन्म दे रखे हैं। बाय बाय।